छात्रों, हम आपके लिए रेलवे एनटीपीसी रीजनिंग से की क्लास लेकर आए हैं। रिलेशनशिप एंड एनालॉजी टेस्ट, ये 34वीं क्लास है। इससे पहली क्लास देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पर रेलवे एनटीपीसी ऑल सब्जेक्ट और सिलेबस के देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। अब देखिए, पहला प्रश्न देखिए आपके सामने है। निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला 1050, 210, 42 श्रृंखला के समतुल्य है? ये प्रश्न है। तो देखो कैसे करेंगे इसे। सबसे पहले इसे देखते हैं क्या है ये क्रम। 1050 और 210, 42। यहाँ देखो, यदि हमने इसको 5 से भागित कर दिया तो 5 दूनी 10, 5 एकम 5 और 0। फिर इसे 5 से भागित किया तो 5 दूनी 5 चौक 20 और 5 दूनी 10, 42 बार कटा। इसी प्रकार इससे देखते हैं। चलो नीचे से देखते हैं, विकल्प डी से लेते हैं। 75, 15 और 3। यदि हमने 5 से भाग दिया 75 में तो 15 5 75, 5 बार कटा। अब इसमें 5 से भाग दिया, 5 15। बिल्कुल सही आ गया ये हमारा विकल्प डी आंसर। समझ में आ गया? पहली संख्या 5 से भाग देने पर दूसरी संख्या प्राप्त होती है। ठीक है ना? ऐसे ही तो वो है। हो गया सभी का। अगला प्रश्न देखो, प्रश्न नंबर 2, ध्यान से देखो। उस शब्द का चयन करें जो तीसरे शब्द से वही संबंध रखता है जो दूसरा पहले शब्द से रखता है। केन्या, नैरोबी और नॉर्वे का संबंध कैसे है? देखिए, प्रश्न में दूसरा शब्द पहले शब्द की राजधानी है। दूसरा शब्द पहले की राजधानी है। एक तरफ देश तो दूसरी तरफ उसकी राजधानी दी है। ठीक है ना? केन्या की राजधानी नैरोबी, तो नॉर्वे की राजधानी क्या है? ओस्लो। तो विकल्प कौन सा सही हो गया? विकल्प ए सही हो गया। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, दिए गए प्रश्न का संबंध ज्ञात कीजिए। भारत का संबंध आम से है, इसी प्रकार न्यूजीलैंड का संबंध किससे है? देखिए, भारत। जिस प्रकार आम भारत का राष्ट्रीय फल है, आम क्या है? भारत का राष्ट्रीय फल है। उसी प्रकार न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय फल क्या है? कीवी। तो विकल्प बी सही हो गया इसका आंसर। अगला प्रश्न, क्रिसमस और बिरयानी, ये क्रिसमस का संबंध किससे है और बिरयानी का संबंध किससे है, ये दिखाना है। ईसाई, मुस्लिम। देखिए, जिस प्रकार क्रिसमस त्योहार का प्रमुख व्यंजन क्या है? केक है। क्या है? केक है। उसी प्रकार बिरयानी का संबंध किससे है? ईद उल फितर से। त्योहार का व्यंजक है मुस्लिम त्योहारों का। ठीक है ना? जिस प्रकार क्रिसमस त्योहार का प्रमुख व्यंजन क्या है? केक। उसी प्रकार ईद उल फितर त्योहार का प्रमुख व्यंजन क्या है? बिरयानी। तो विकल्प हमारा जो डी है बिल्कुल सही आंसर है, लगा दो। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 5 देखिए ध्यान से। निम्न में से क्या है? लोमड़ी चालाक होती है तो खरगोश कैसा होता है? भाई खरगोश क्या होता है? डरपोक होता है खरगोश, तो सीधा साधा सा। जिस प्रकार खरगोश के रहने का स्थान रहने का ना चालाक है। कैसा होता है खरगोश? जिस प्रकार लोमड़ी चालाक होती है उसी प्रकार खरगोश क्या होता है? डरपोक होता है। तो विकल्प बी हमारा बिल्कुल सही आंसर हो गया। अगला प्रश्न, अब प्रश्न छठा क्या है देखिए। निम्नलिखित प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर विकल्प बताइए, यहाँ क्या आएगा? देखिए, जी एम एफ ई, एफ एम जी एक्स, ई जी एम एक्स, ई एम जी एफ। जिस प्रकार कोयला, कोयला तो ये है, क्या है ये? निम्नलिखित प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान का विकल्प देखिए। तो ये क्या आएगा? कोयला वाला तो ये है, हो गया जोड़े शब्द होता है ये, कोयला खान है ना। इसे देखो ध्यान से देखो, जी एम एफ ई। सबसे पहले इनका देखते हैं सॉल्यूशन। देखो
के ई ए सी, और ये बना है सी ए ए ई के। अरे कुछ भी ना है भाई, ये तो ऐसे हो गया सी ए ई और के, ये बना है। तो इसी प्रकार एक्स जी एम एफ क्या करेंगे, एफ एम जी एक्स, ये बन गया। कौन सा विकल्प देखो सही हो रहा है मैच, विकल्प बी बिल्कुल मैच हो गया, एफ एम जी एक्स। ठीक है, हो गया। अगला प्रश्न देखिए, जोड़े शब्द बताइए। कोयला खान, जैसे कोयला का संबंध किससे है, खान। कोयला किससे प्राप्त होता है, खान से प्राप्त होता है। उसी प्रकार कुछ इसमें क्या आएगा, बल भौतिक विज्ञान, क्रूड ऑयल। उसी प्रकार क्रूड ऑयल किससे प्राप्त होता है, रिफाइनरी से प्राप्त होता है। विकल्प डी बिल्कुल सही आंसर हो गया। अगला प्रश्न, निम्न प्रश्न में चिन्ह के बाईं ओर दी गई संख्याओं के अनुरूप दाईं ओर दी गई संख्या में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर सही विकल्प बताइए। क्या आएगा, यहाँ देखिए, ये है, ध्यान दो, 1 1 5 2 9। तो इन्हें यदि हम जोड़ें तो देखो 1 + 1 + 5 + 2 + 9, 9 10 11 5 16 17 18, कितना आया, 18। इसको जोड़ते हैं, 72 135, 7 + 2 + 1 + 3 + 5, 7 8 9, 9 और 1 10, 10 8 18, 3 और 5 8, ठीक है ना। अब इसे देखते हैं, 2 3 6 8 7, 2 + 3 + 6 + 8 + 7, 7 3 10, 10 20, 6 26 हो गए, कितना आया, 26। अब इसमें देखें तो देखो, 9 9 18 9 30 27, नहीं ये तो हो नहीं सकता है। 6 4 10 20, नहीं ये भी नहीं है। सी देखो, 9 और 1 10 और 10 20 26, ये आ गया। सी वाला विकल्प है। 1 2 9 6 8, देखो ध्यान दो, 1 + 2 + 9 + 6 + 8, 8 और 10 10 और 1 9 और 1 10, 10 20 6 26 हो गया। समझ में आ गया ना। तो विकल्प कौन सा है हमारा, विकल्प सी बिल्कुल सही आंसर हो गया। अगला प्रश्न नंबर 9 देखिए, निम्न में क्वेश्चन मार्क क्या है, कैसे करेंगे इसे, ध्यान दें। ए जेड सी एक्स है, ए से बी बना, बी बाई डी डब्लू, ए बी + 1 और बाई जेड ये क्या है, -1 हो गया, सी डी + 1 हो गया, डब्लू एक्स -1 हो गया। इसी प्रकार इसे देखो, एच क्यू जे ओ, एच के बाद आएगा, एच के आगे एच आई, और क्यू से पहले क्या आएगा, पी, जे के बाद +1 हो गया, के, ओ से पहले क्या आएगा, एम एन ओ, तो एन आएगा। तो ये आ गया आई पी के एन, आई पी के एन। कौन सा विकल्प देखो, तो विकल्प देखो आई पी के एन, विकल्प भी बिल्कुल सही आंसर हो गया। समझ में आ गया ना। अगला प्रश्न देखो, 10वां प्रश्न देखिए, ए सी डी एफ संबंधित है सी जी जे एन से, उसी तरह बी ई एच आई संबंधित है ... से, कैसे करेंगे। ए सी डी एफ,
सी जी जे। ए का संबंध सी से कैसे है? प्लस के दो, ए बी सी। ऐसे ही से सी डी ई एफ जी, 4 का अंतर है इसमें। और ये ई एफ जी एच आई जे कितना का हो गया? 6 का हो गया। और ये एफ एफ एन जी एफ जी एच आई जे के एल एम एन, 8 का अंतर हो गया। अब इसमें देखो ये क्या है? बी ई एच आई, बी से सी और डी, डी आ जाएगा। 2 का अंतर आना है। और इसमें क्या आना है? 4 का अंतर। ई एफ एफ जी एच आई, क्या आएगा? आई आएगा यहाँ। और यहाँ आना है अंतर 6 का, एच आई जे के एल एम एन आएगा यहाँ। और यहाँ अंतर आएगा 8 का, जे के एल एम एन ओ पी क्यू, क्यू आएगा यहाँ 8वें नंबर पे। ठीक है, समझ में आ गया ना? तो ये बन गया डी आई एन क्यू। कौन सा है ये विकल्प में? देखो तो विकल्प में डी आई एन क्यू, विकल्प बी बिल्कुल सही आंसर हो गया इसका। समझ में आ गया ना? अब प्रश्न नंबर 11 देखो। 11 में क्या है? 8 संबंधित है 128 से। उसी तरह 6 संबंधित है डॉट डॉट, किससे संबंधित है 6? ध्यान देखो, 8 का वर्ग गुणा 2, 8 8 64 दूनी कितने होते हैं? 128। इसी प्रकार 6 का वर्ग गुणा 2, ऐसे करेंगे। 6 चंग 36, 36 दूनी क्या होते हैं? 72। तो कौन सा आएगा विकल्प? बी बिल्कुल सही हो गया आंसर। अगला प्रश्न, निर्देश है। निर्देश प्रश्न संख्या 12 से 13। निम्न प्रश्नों में चिन्ह, ये चिन्ह है, के बाईं ओर 2 शब्द दिए हैं और दाहिनी ओर एक शब्द एवं एक स्थान खाली है। दाहिनी ओर वाले शब्दों के संबंध के अनुरूप क्वेश्चन मार्क पर सही विकल्प बताइए। 122, 170, 290। तो क्लास पर आगे बढ़ने से पहले ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वही वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं, वीडियो को लाइक करें। देखिए क्या करें इसमें। 122 है, 122, 122 क्या है? 11 का वर्ग और 1 जोड़ गया, 121 प्लस 1 हो गया ना 122। 170, 170 आया। 170 क्या है? 122। 170 को कैसे बनाया हमने? 111 के बाद अभाज्य संख्या कौन सी? 13। 13 का वर्ग 169 में 1 जोड़ दिया, 170। 13 के बाद किसका वो है विषम संख्या? 17 आएगी, प्लस 1 17 का वर्ग 289 में 1 जोड़ दिया, 290 बन गया। 17 के बाद विषम संख्या है, अभाज्य संख्या, अभाज्य आ रही है 11 13 17 के बाद 19 अभाज्य संख्या। 19 का वर्ग 361 होता है, प्लस 1 362। क्या आएगा आंसर? 362। तो विकल्प कौन सा सही होगा इसमें? विकल्प डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, हो गया, सबकी समझ में आ गया ना? अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 13। इसमें क्या है? 13 में बी ए सी ई, देखो ये संबंध कैसे है पहले। बी ए सी ई, और ओ एन पी आर कैसे बनाइए? यहाँ देखो, ए बी सी डी ई
FGHIJKLMNOPQRSTUV 1 2। ये है 22, ठीक है ना। अब देखो बी किस नंबर पे है, 2 पर है, और ओ कितने पर है, 15 पे। कितने का अंतर है, -13 में अगले पे, प्लस के 13। और ए किस नंबर पे है, ए पहले पे, और ये किस पे है, 14 पे। तो कितने का अंतर है, 13, 13 जोड़ रहे हैं। सी, सी किस पे है, 3 पे है, और 13 जोड़ते हैं इसमें तो कितना हो गया, ये पी किस पे आएगा, 13 3 16, पी 16 पे आ गया, ठीक है ना। ऐसे ई किस पे है, 5 पे, इसमें 13 जोड़ दे, 18 पे आएगा, 18 पे आर। समझ में आ गया ना, 13 13 जोड़ रहा है। इसी प्रकार JIKM, JIKM देखो क्या है, ये करना है हमें, JIKM से क्या बनेगा, ये देखना, ठीक है ना। तो देखिए 13 13 का अंतर है इसमें, तो जे प्लस 13, जे किस नंबर पे है, देखिए 10 पे, 13 जोड़ दिए कितने हो गए, 23, 23वें नंबर पे कौन सी चीज़ है, डब्लू, क्या है, डब्लू, डब्लू हो गया। आई का नंबर क्या है, 9, 9 में 13 जोड़ दिए तो कितने हो गए, किस 22, 9 में 13 जोड़ दिए तो 22, 22वें नंबर पे क्या है, देखो वी, क्या है, वी आ गया। अब के में 13 जोड़ो, के किस नंबर पे है, 11, 13 जोड़िए 3 4, 24, 24 पे क्या आता है, एक्स, ठीक है ना, 24 पे एक्स आ गया। अब एम किस पे है, 13 पे, 13 जोड़ दे 26 हो गए, 26 पे क्या आ रहा है, जेड, तो क्या बन गया, ये आया आंसर, WVXZ। तो हमारा कौन सा विकल्प है, विकल्प सी बिल्कुल सही आंसर आ गया। समझ में आ गया ना। प्रश्न नंबर 14 देखिए क्या है, BACE से रेशियो 2ONPR बना, ऐसे JIKM। ये तो अभी ऐसे आ गया, BACE और ONPR, अभी तो बताया था ये कि ए 1 पे है, 13 जोड़ दे तो क्या है, ओ 13 नहीं, 13 1 14 हो गए, ONPR। बी 2 पे है, 13 जुड़ गए, 15 हो गए, ओ 15 पे आ गया, ठीक है ना। तो ये ऐसे आ रहा है। इसी प्रकार अभी बताया हमने JIKM से क्या बना, इससे क्या बना, 13 13 जोड़ के, इससे WVXZ, विकल्प सी दोबारा से आ गया ये प्रश्न, ठीक है ना, ये वाला हो गया। ये देखिए, तो ये 13वां ही रहा, 14वां ये आया, नंबर 14 ये हो गया कि निम्नलिखित युग्मों में से किसमें वही संबंध है जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से है, जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से है। इंजन, रेलगाड़ी, नदी, तट ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से है, तो कैसे करेंगे इसे, देखो जिस प्रकार ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप है उसी प्रकार विक्रांत क्या है, जहाज है, तो विकल्प सी इसमें आ जाएगा करेक्ट, विकल्प सी।
समझ में आ गया ना। अब ये 15वां सवाल हुआ। डॉक्टर नर्स में वही संबंध जो पुलिस इंस्पेक्टर का किससे होता है? डॉक्टर नर्स, डॉक्टर के साथ कौन होती है? नर्स। और भाई पुलिस इंस्पेक्टर के साथ कौन होता है? कौन सहायता करता है पुलिस इंस्पेक्टर की? सिपाही करता है। तो हमारा विकल्प बी सही आ जाएगा इसमें आंसर। ठीक है ना। अब अगला प्रश्न देखो, प्रश्न नंबर 16 हो जाएगा ये। चित्र ए और बी के बीच के संबंध को देखकर दिए गए चित्र को उपयुक्त विकल्प के साथ बदलें। ये वाला कौन सा आएगा? देखो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे, ये ध्यान से देखो। कैसे करेंगे देखो, देखिए जिस प्रकार आकृति ए के अंदर ऊर्ध्वाधर रेखा में बने चारों चित्र 1 2 3 4 चारों चित्र आकृति बी में 90 अंश वामावर्त दिशा में घूमकर एक क्षैतिज रेखा में व्यवस्थित हो जाते हैं। ये वाले सभी ठीक है ना, ऐसे आके उसी प्रकार ये भागित है। उसी प्रकार जो श्वेत चित्र हैं वो काले हो जाते हैं ना। देखो उसी प्रकार आकृति सी के क्या होंगे? आकृति सी के अंदर एक ऊर्ध्वाधर रेखा में बने चारों चित्र आकृति डी में 90 अंश पर घूम कर आएंगे। तो ये ऐसे घूम के ये वाला बनेगा। तो विकल्प तीसरा सही आ रहा है इसमें। तो 3 विकल्प सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, हो गया। तो छात्रों ये क्लास कैसी लगी आपको? क्लास अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, अगली क्लास जल्दी लेकर आएंगे। ऐसी क्लास देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें जल्दी से जल्दी। और इससे पहले जो भी वीडियो हैं उन्हें देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और वहां पर जाकर देखें रेलवे एनटीपीसी की।